Hello students, so let me start this session which is based on hinge reaction calculation on a rotating rod. मतलब मैं questions में क्या करने वाला हूँ, एक rod लेंगे, उसको एक point से मैं hinge करके छोड़ दूंगा vertical plane में, और वो घूमती हुई rod जब निकलेगी अलग अलग position से, तो जो support है, जो axle का support rod को मिल रहा है, वहाँ से what will be the reaction forces exerted by the axle on the rod, which is called upon as hinge reaction, that is what we will calculate. और आज की क्लास में हम ये ही कैलकुलेट करना सीखेंगे. But before I start the class, few things all of you must know. First of all of you can follow me on Unacademy platform on my profile ID, which is @ avdesh.iitk, that is IIT Kanpur, from where I am a pass out. And whenever you purchase a subscription, you have to use my referral code, which is APSJEE. तो ध्यान रखना है इस रेफरल कोड का. पहली चीज, आईटीजे बिगेस्ट समर टेस्ट कार्निवल आ गया है अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे, बाय द नेम ऑफ कैमो लीजेंड्स, मैथ विजर्ड्स, फ्रीजिंग फिजिक्स, रैंक बूस्टर्स, मैथ्स बूस्टर्स एंड बियर द फियर विद केमिस्ट्री एक्सपर्ट्स. सो एनीबॉडी हु वांट टू गेज हिमसेल्फ विद टॉप लेवल क्वेश्चंस ऑन फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथ्स, काइंडली अटेंड द समर टेस्ट कार्निवल. डेट्स यू कैन मार्क इन योर कैलेंडर एंड टाइमिंग्स यू विल गेट टू नो as you come on the website. ITJ bumper offer is going on. If you want to purchase subscription with the help of my ID, which is APSJE, 24 month, 12 month or 3 month pe extra 4, 3 or 1 month ka subscription milega. APSJE yaad rakhna. There are few batches which have been started in the month of June for class 11, 12th and 13th students. And as per your demand, need, kindly enroll in the batches, but after purchasing the plus subscription, right? And I am also going to take one of the batches which I have already started from 16th of June, which is for the droppers, that is for JEE mains and advanced JEE 2022, right? So along with all the top educators, I am also taking this batch. So aa jao bacche jinko bhi drop leke JEE advanced ki taiyari karni hai, subscription plus ka leke, then you can enter this batch, right? Acha, do teen baatein bata deta hu. If you purchase a plus iconic subscription for 12, 18 and 24 months respectively, you will be given a rebate of 54, 62 and 67%. If you use my profile ID or educator code, which is APSJEE, right? Or as saying, iconic pe 12, 18 aur 24 month ki subscription pe 14, 30 aur 34% ka off hai. Obviously, APSJEE use karne ke baad. Achha, fayde kya hai iske? Iconic Plus पे पर्सनल गाइडेंस, स्टडी प्लानर, स्टडी मटेरियल, एक्सपर्ट गाइडलाइंस, टेस्ट एनालिसिस, स्ट्रक्चर्ड कोर्स, अनलिमिटेड एक्सेस, वीकली टेस्ट और लाइव क्लासेस का मजा आप ले सकते हो. और आपको बच्चे पता है, इन सारे फीचर्स के बिना हमारी प्रिपरेशन अकम्प्लिश नहीं हो सकती, राइट? सो दैट थिंग यू हैव टू टेक केयर ऑफ. और अगर डाउट पूछना है अनअकैडमी के ऐप पे, तो जाके अपना क्वेश्चन की फोटो लोग के डाल दो प्रॉपर, एंड यू विल गेट द सोल्यूशन इंस्टेंटेनियसली. यू हैव टू सेलेक्ट द सब्जेक्ट, क्रॉप द डाउट, अपलोड द पिक्चर. इन बातों का ध्यान आपको रखना है. सो स्टेप्स ऑल ऑफ यू नो, राइट? अनअकैडमी कॉम्बैट जो सीरीज चल रहा था, एवरी संडे एट 11 AM, दैट इज स्टिल गोइंग ऑन. एंड इफ यू वॉन्ट टू यू नो सब्सक्राइब फॉर दिस, काइंडली डू इट यूजिंग माई एडुकेटर कोड विच इज APSJEE. फायदा क्या है आपकी बार इसमें? टॉप ऑल इंडिया रैंक आपकी आती है कि नहीं, आप कहाँ खड़े हो इंडिया लेवल पे, ये सब आपको पता चलेगा. यू विल बी गिवन स्कॉलरशिप्स ऑल्सो, राइट? एंड for all the participants there is a surprise gift also, like Amazon vouchers, Fitbit, JBL speakers and iPad. More important is, you will understand your All India rank, and if you are in a good All India rank, you may be given a scholarship also that will help in your preparations for JEE mains and advanced. So without wasting any time, let us start with the concept of hinge reaction on a rotating rod. ठीक है ना? हिंज रिएक्शन कैसे निकालते हैं ऑन प्योरली रोटेटिंग रॉड. और मैं ये जो प्योर रोटेशन लेना चाहता हूं ना, प्योरली रोटेटिंग रॉड, इसका पहला केस ले रहा हूं व्हेन द रॉड इज इन द वर्टिकल प्लेन. सो व्हाट आई एम डूइंग इज, मैंने एक रॉड लिया, लेट्स से इसको हॉरिजॉन्टल रखा, ठीक है, और यहां से जाके उसको मैंने रिलीज कर दिया. याद रखो बेटा, इन दिस प्रॉब्लम आई एम टेकिंग ग्रेविटी इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन, एंड इट इज अ यूनिफॉर्म रॉड
सो प्योरली रोटेटिंग, प्योर रोटेशन वाली यूनिफॉर्म रॉड है, जिसका मास m ले लेते हैं, लेंथ l ले लेते हैं, और t इज इक्वल टू जीरो पर इसको स्टेट ऑफ रेस्ट से छोड़ देते हैं। अब इस क्वेश्चन में मुझे ये पता लगाना है कि जो कॉर्नर है यहां से रॉड के ऊपर कितना फोर्स, जिसको हम हिंज रिएक्शन बोलते हैं, लग रहा है। सो प्योर रोटेशन में रॉड है, प्योरली रोटेटिंग रॉड है, कैसे पता लगाएं हिंज रिएक्शन कैसे लग रहा है? सो व्हाट आर द फोर्सेस एक्टिंग ऑन द रॉड बेटा? जब आप छोड़ोगे इस रॉड को, इमीडिएटली उसके सेंटर ऑफ मास पे उसका वेट लगेगा mg, और mg का टॉर्क इस रॉड को रोटेट करेगा, और रॉड एक सर्कुलर मोशन करती हुई किसी जनरल ओरिएंटेशन में जाएगी। तो आप देखोगे थोड़ी देर के बाद रॉड वर्टिकल से थीटा एंगल रोटेट करके यहां पहुंच जाएगी। अब मैं तो बच्चे ये सोच रहा हूं कि अगर मैं हिंज रिएक्शन एज अ फंक्शन ऑफ थीटा निकाल दूं तो किसी भी थीटा पे रिजल्ट आ जाएगा। और एक चीज क्लियर है, थीटा कहां से कहां तक जाने वाला है? थीटा इज गोइंग टू वेरी फ्रॉम जीरो टू व्हाट एंगल? विल गो अप टू पाई। व्हाई? सिमेट्री है बच्चे। अगर यहां से इसको रेस्ट से छोड़ा है तो बाय कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी ये रॉड कहां तक जाएगी? दूसरी तरफ तक जाएगी, एग्जैक्टली डायमेट्रिकली ऑपोजिट पोजिशन। तो यहां से अगर इसको रेस्ट से छोड़ा है तो अपनी स्पीड बढ़ाते हुए नीचे तक आएगा थीटा 90, और फिर जब ऊपर जाएगा तो स्पीड रिड्यूस करेगा 90 और जाएगा यहां तक और फिर वापस आएगा। सो वी नो दिस थिंग कॉन्सेप्चुअली दैट थीटा कैन वेरी फ्रॉम जीरो टू पाई। सो लेट अस ट्राई टू डिराइव द हिंज रिएक्शन एज अ फंक्शन ऑफ थीटा। अब एक काम करते हैं, जनरल थीटा पे गए, जनरल थीटा पे इसकी फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं। व्हाट आर द फोर्सेस एक्टिंग ऑन द रॉड? जनरल थीटा पे इस पे एक mg लग रहा होगा बेटा, रॉड का वेट, और यहां से हिंज रिएक्शन लग रहे होंगे। अब रिएक्शन के मैं दो कंपोनेंट ले सकता हूं, वन कंपोनेंट इज अलोंग द लेंथ ऑफ द रॉड, r अलोंग बोल देते हैं इसको, r अलोंग, एंड वन कंपोनेंट विल बी परपेंडिकुलर टू द रॉड, सो आई कैन कॉल इट r परपेंडिकुलर। यानी अगर आपको नेट हिंज रिएक्शन चाहिए ना, तो आपका आंसर रूट ऑफ आर ए स्क्वायर प्लस आर पी स्क्वायर आ जाएगा। वैसे भी फिजिक्स से कहती है कि अगर बॉडी के ऊपर कोई नेट फोर्स लग रहा है तो उसको किसी भी म्यूचुअली परपेंडिकुलर डायरेक्शन में रिजॉल्व किया जा सकता है। मतलब एक्स और वाई हम कोई भी ले सकते हैं किसी इफेक्टिव वेक्टर को रिजॉल्व करते वक्त। तो मैंने दो कॉम्पोनेंट्स ले लिया, अलॉन्ग द रॉड परपेंडिकुलर। अच्छा, अब ये मुझे नहीं पता कि अलॉन्ग द रॉड ये वाला कॉम्पोनेंट इधर आएगा या इधर आएगा, अभी एक्सप्लेन करूंगा, और परपेंडिकुलर इधर लिया है या उधर लिया है, तो आंसर अपने आप निगेटिव आ जाएगा। अगर आपको लगता है इसकी डायरेक्शन सर अलॉन्ग द रॉड इधर नहीं होगी इधर होगी, अगर ऐसा लगता है तो निगेटिव आना चाहिए, और परपेंडिकुलर इधर नहीं उधर होगी तो भी निगेटिव आना चाहिए। वैसे अभी मैं कॉन्सेप्चुअली पूछूंगा कि क्या क्या पॉसिबिलिटीज है, सो विल थिंक अबाउट इट। सो फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट आई हैव डन, द थ्री पर्पल फोर्सेस दैट आई हैव शोन ऑन द रॉड are the external forces acting on the rod at general position which is theta is equal to theta. आप चले कहां से हो? Theta is equal to zero पे, और अब कहां पहुंच गए हो? Theta is equal to theta. अब बच्चे मैं ये सोच रहा हूं कि at what I am willing to do at theta is equal to theta, मैं यहां जाके Newton's second law लगाना चाहता हूं, first रेडियल डायरेक्शन में एक इक्वेशन लिखना चाहता हूं, और एक इक्वेशन लिखूंगा अलोंग द टेंजेंशियल डायरेक्शन। सो व्हाट आई शुड डू, नेट रेडियल फोर्स इज मास इनटू सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। तो हम क्या करेंगे बेटे उसके लिए, जब आप बॉडी के ऊपर नेट फोर्स की इक्वेशन लिखोगे तो सारा फोर्स कॉन्सेंट्रेट कर सकते हो सेंटर ऑफ मास पे। ट्रांसलेशन स्टडी कर रहे हो, सेंटर ऑफ मास का मोशन स्टडी करो। ये जो मैंने सर्कल बनाया ना, ये सेंटर ऑफ मास का पाथ है। तो अगर मैं सेंटर ऑफ मास का मोशन स्टडी कर रहा हूं तो आई कैन कॉन्सेंट्रेट ऑल द फोर्सेस ऑन सेंटर ऑफ मास। सो व्हाट आई कैन डू हियर इज आर ए और आर पी यहां दिखा देता हूं। भाई आप करते हो ना, एक बॉडी के ऊपर अगर बहुत सारे फोर्सेस लग रहे हैं और उसकी आप नेट ट्रांसलेशन पढ़ रहे हो तो आप सारे फोर्स को कहां दिखा सकते हो? सेंटर ऑफ मास पे दिखा दो। इसका मतलब ये आर ए को उठा के हम यहां दिखा सकते हैं, आर ए,
और आर परपेंडिकुलर को भी हम यहां दिखा सकते हैं आर पी, और अब हम चाहें तो हम एम जी को भी बच्चे रिजॉल्व कर सकते हैं। रिमेंबर स्टूडेंट्स, दिस एंगल हियर इज थीटा। सो अगर मैं रॉड को ऐसे दिखाऊं और हॉरिजॉन्टल से ये वाला एंगल ले लूं तो ये थीटा है, तो बेटा ये वाला एंगल कितना आ जाएगा? हॉरिजॉन्टल से ये थीटा आ गया, इसका करस्पॉन्डिंग एंगल तो 90 माइनस थीटा, तो एम जी का इधर वाला कॉम्पोनेंट एम जी कॉस 90 माइनस थीटा, दैट इज एम जी साइन थीटा होगा, और ये एम जी साइन थीटा होगा, तो इधर वाला कॉम्पोनेंट एम जी का कॉस थीटा आ जाएगा। नाउ वट आई कैन डू, आई कैन एलिमिनेट एम जी। सो वॉट आई एम सींग, लेट मी ड्रॉ एट जनरल थीटा। जब मुझे रॉड दिख रही है तो रॉड का सेंटर ऑफ मास मुझे यहां दिख रहा है, जिसका हिंज एक्सिस से डिस्टेंस एल बाय टू है, और मुझे फोर्सेस में क्या क्या दिख रहा है बेटा रॉड के ऊपर? तो मुझे एम जी का एक कॉम्पोनेंट इधर दिख रहा है, एक एम जी का कॉम्पोनेंट इधर दिख रहा है, एक हिंज रिएक्शन इधर दिख रहा है और एक हिंज रिएक्शन इधर दिख रहा है। ये अलोंग है, ये परपेंडिकुलर है, आप देख लो पीछे जाके, आर ए आर पी, और एम जी का कॉस थीटा इधर और एम जी का साइन थीटा इधर, बिकॉज एम जी का कॉस 90 माइनस थीटा है ना, एम जी साइन एम जी कॉस, इधर की तरफ एम जी का साइन थीटा और नीचे की तरफ एम जी का बच्चे कॉस थीटा। नाउ व्हाट आई शुड से इज, सेंटर ऑफ मास से पूछते हैं भाई क्या कर रहे हो, सेंटर ऑफ मास कहेगा मैं सर्कल में चल रहा हूं इस पॉइंट के अबाउट, तो नेट सेंट्रीपिटल फोर्स कौन होगा? सेंटर वाला माइनस बाहर वाला। तो पहली इक्वेशन हो गई बच्चे, आर ए माइनस एम जी साइन थीटा इज द नेट सेंट्रीपिटल फोर्स विच इज इक्वल टू मास इंटू सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, जिसको मैं ओमेगा स्क्वायर इंटू एल बाय टू लिखूंगा, ओमेगा एज फंक्शन ऑफ थीटा। मतलब इस वक्त रॉड के पास, घूमती हुई रॉड के पास एक ओमेगा होगा। भाई रॉड थीटा इज इक्वल टू जीरो से गिराई गई है और नीचे की तरफ जा रही है, तो बिकॉज ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी उसकी पोटेंशियल एनर्जी कम हो रही है, तो काइनेटिक बढ़ेगी, ओमेगा बढ़ रहा है, तो एट थीटा इज इक्वल टू थीटा इट विल हैव सम ओमेगा, राइट? तो सेंटर ऑफ मास के पास भी वही ओमेगा होगा, और सेंटर ऑफ मास एल बाय टू रेडियस पर एक सर्कल में चल रहा है, तो उसका सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन क्या होगा? एम ओमेगा स्क्वायर इंटू रेडियस, रेडियस कितना है? एल बाय टू। दूसरी चीज, टेंजेंशियल फोर्स इस सर्कुलर मोशन के लिए, टेंजेंशियल फोर्स क्या है? दो टेंजेंशियल फोर्स है, आर पी टेंजेंशियल है और एम जी कॉस थीटा भी टेंजेंशियल है। तो फिजिक्स कहती है नेट टेंजेंशियल फोर्स इज इक्वल टू मास इंटू टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, जैसे मास इंटू सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन था, अब मैं लिखूंगा मास इंटू टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, बट ऑल ऑफ यू नो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन होता है आर इंटू एल्फा, और रेडियस इसका क्या है बच्चे? एल बाय टू है, और एंगुलर एक्सेलरेशन क्या होगा? एल्फा मान लेते हैं यार, एल्फा इज अ फंक्शन ऑफ थीटा। ऑनेस्टली स्पीकिंग, ना तो अभी हमें एल्फा पता है और ना ही अभी हमें ओमेगा पता है, यानी एल्फा एज फंक्शन ऑफ थीटा फंसा हुआ है और ओमेगा एज फंक्शन ऑफ थीटा ये भी फंसा हुआ है। जब तक ओमेगा नहीं आता तब तक फर्स्ट इक्वेशन कंप्लीट नहीं हो पाएगी, जब तक एल्फा नहीं आता तब तक सेकेंड इक्वेशन कंप्लीट नहीं हो पाएगी। सो वॉट इज इंपॉर्टेंट नाउ इज, कैन वी राइट ओमेगा या एल्फा एज फंक्शन ऑफ थीटा? क्या हम ओमेगा और एल्फा निकाल सकते हैं? तो मैं आपको सारे तरीके बताता हूं निकालने के। देखो बच्चे, ओमेगा एज फंक्शन ऑफ थीटा अगर निकालना है तो आई विल सजेस्ट यू टू अप्लाई कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी ऑन द रॉड। ये रॉड जहां से गिराई गई वहां से लेके थीटा एंगल नीचे आने तक सारे फोर्सेस रॉड पे कंजर्वेटिव हैं। रॉड पे क्या क्या फोर्सेस लग रहे हैं? वेट लग रहा है, नॉर्मल रिएक्शंस लग रहे हैं, सारे कंजर्वेटिव फोर्सेस हैं, तो कंजर्व द मैकेनिकल एनर्जी। अब कैसे कंजर्व करें रॉड की मैकेनिकल एनर्जी? भाई रॉड की पोटेंशियल एनर्जी जितनी कम होगी काइनेटिक उतनी बढ़ेगी, तो काइनेटिक हाफ आए इंटू ओमेगा थीटा स्क्वायर हो जाएगी। भाई इनिशियल रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी रॉड की जीरो थी, रॉड स्टेट ऑफ रेस्ट में थी और रॉड नीचे आ गई थीटा, तो रॉड ने अपनी काइनेटिक एनर्जी, कौन सी काइनेटिक एनर्जी? प्योर रोटेशन वाली काइनेटिक एनर्जी, रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी बढ़ा ली, कितने से? हाफ आई ओमेगा स्क्वायर से, राइट? और आई इसका क्या होगा? मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ रॉड,
अबाउट द कॉर्नर, ये बेटा एम एल स्क्वायर बाय 3 आ जाएगा, यानी आर एच एस आ रहा है बच्चे हाफ ऑफ एम एल स्क्वायर बाय 3, जो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, इंटू ओमेगा एज फंक्शन ऑफ थीटा का स्क्वायर, हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। ये तो रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी बढ़ाई है, अब ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी कितनी घटाई है, वो होगी एम इंटू जी इंटू सेंटर ऑफ मास कितना नीचे गया। तो रॉड का सेंटर ऑफ मास कितना नीचे आया, जहां पहले था सेंटर ऑफ मास और जहां अब है सेंटर ऑफ मास, उसमें कितना गैप है। तो बेटा आप देखो ट्राइंगल कंप्लीट कर लो, एल बाय टू का साइन थीटा आ रहा है, अगर टेक्निकली देखो ये एल बाय टू है और ये स्टार्टिंग लाइन है इस पॉइंट की, यहां से अगर मैं ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालूं, ये एल बाय टू साइन थीटा आ रही है, यानी सेंटर ऑफ मास पहले यहां था, यहां था और अब गोल घूम के यहां आ गया है, बट बेसिकली उसकी जो हाइट है वर्टिकल हाइट वो एल बाय टू साइन थीटा कम हो गई है, क्योंकि वो थीटा घूम गया, तो एल बाय टू साइन थीटा उसकी वर्टिकल हाइट कम हो गई, यानी उसकी पोटेंशियल एनर्जी एम जी एल बाय टू साइन थीटा रिड्यूस हो गई। मैंने क्या किया, जितना जीपीई का रिडक्शन हुआ है उसका मैग्नीट्यूड और जितना रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी का अप्रेजल इंक्रीज हुआ है उसका मॉड, इन दोनों को इक्वेट कर दिया। सो बच्चे अब तो सवाल बड़ा सिंपल लग रहा है, एम जी एल साइन थीटा बाय टू इज इक्वल टू दिस। अब देखो एम एम विल कैंसिल आउट, टू टू विल कैंसिल आउट, एल एल विल कैंसिल आउट। सो बेसिकली स्टूडेंट्स क्या आ रहा है, थ्री जी साइन थीटा डिवाइडेड बाय एल कर दें, थ्री जी साइन थीटा डिवाइडेड बाय एक एल कर दें तो कितना आ जाएगा, इसका रूट ले लेंगे तो बेसिकली ओमेगा एज फंक्शन ऑफ थीटा का स्क्वायर आ जाएगा, स्क्वायर लगा के रूट लगा दिया तो रूट में वैल्यू हमारी आ गई। इतना तो क्लियर हो गया। सो वी नो नाउ दैट व्हाट इज द एंगुलर वेलोसिटी ऑफ द रॉड आफ्टर इट हैज ट्रेवल्ड अ एंगल ऑफ थीटा, और मैंने पीछे वाले पेज पे लिखा था कि मुझे ओमेगा एज फंक्शन ऑफ थीटा चाहिए, नाउ आई हैव कैलकुलेटेड, सो लेट अस कॉल दिस एज इक्वेशन नंबर 4। ओमेगा आ गया आपका, अभी भी क्या फंस रहा है, अब आपके पास अल्फा फंस रहा है। अब यार अगर आपको ओमेगा पता चल गया और आपको अल्फा निकालना है, मतलब बेसिकली बच्चे आपको थर्ड इक्वेशन पे आना है, तो आपके पास थर्ड इक्वेशन के दो मेथड है। कैसे, मतलब अल्फा एज फंक्शन ऑफ थीटा निकालने के दो मेथड। तो पहले ए मेथड से चलते हैं, अगर ये हमारी रॉड है और हम थीटा एंगल ट्रेवल करके आ गए और सेंटर ऑफ मास पे एम जी लग रहा है और यहां पर आर अलोंग द रॉड लग रहा है और यहां पर आर परपेंडिकुलर लग रहा है, तो बेसिकली आप रॉड के ऊपर एक इक्वेशन लगा दो, टाउ इज इक्वल टू आई अल्फा, इस थीटा इज इक्वल टू थीटा पोजीशन पे एक फंडा लगाओ, नेट एक्सटर्नल टॉर्क, नेट एक्सटर्नल टॉर्क एक्टिंग ऑन द रॉड विल बी इक्वल टू मोमेंट ऑफ इनर्शिया इनटू एंगुलर एक्सेलरेशन। अब ये बताओ बेटा इसको टॉर्क कौन देगा, कॉर्नर से आरए और आरपी तो टॉर्क दे नहीं सकते क्योंकि वो वहीं पर लग रहे हैं, जो हिंज रिएक्शन पे खुद लग रहा है उसका टॉर्क हिंज के अबाउट जीरो होगा, तो टॉर्क कौन देगा, एमजी देगा। अब एमजी का अगर मैं यहां से टॉर्क लिखूंगा तो एमजी का लाइन ऑफ एक्शन देखेंगे और लीवर आर्म देखेंगे, लीवर आर्म मतलब एमजी का टॉर्क यहां से लिखोगे तो एमजी आएगा बेटा, और एम जी के लाइन ऑफ एक्शन की यहां से परपेंडिकुलर डिस्टेंस, बेटा ये एल बाय टू है और ये क्या होगा, एल बाय टू का कॉस थीटा होगा, तो एम जी की परपेंडिकुलर डिस्टेंस यहां से कितनी आ गई, यहां से मतलब एक्सल से हिंज से कितनी आ गई, एल बाय टू का कॉस थीटा, तो टॉर्क आ गया एम जी इंटू एल बाय टू का कॉस थीटा, और आपको दिख रहा होगा क्लॉकवाइज आ रहा है। अब फील करो रॉड के सेंटर पे एम जी लगाओ, फील इट, इट विल ट्राई टू रोटेट क्लॉकवाइज। तो बेटा टॉर्क अगर क्लॉकवाइज आ गया तो अल्फा इज फंक्शन ऑफ थीटा भी क्लॉकवाइज आ जाएगा, और मोमेंट ऑफ इनर्शिया से मुझे मल्टीप्लाई करना है, और मोमेंट ऑफ इनर्शिया कॉर्नर से रॉड का कितना आएगा, एम एल स्क्वायर बाय 3 आएगा, आई इंटू अल्फा। क्या फंडा लगाया मैंने, टाउ इज इक्वल टू आई अल्फा, और मोमेंट ऑफ इनर्शिया रॉड का कॉर्नर से कितना ले लिया भाई, एम एल स्क्वायर बाय 3 ले लिया। अब एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा यहां से आ जाएगा। तो बच्चे
एम एम कट गया। अच्छा डायरेक्शन भी कट गई, क्लॉक क्लॉक। वैसे क्लॉक को हम लोग सर्कुलर मोशन से लिखे तो माइनस के कैप बोलते हैं, राइट। तो दोनों तरफ माइनस के कैप है, वो कट जाएगा। एम एम कट गया, एल एल कट गया। सो बेसिकली 3g cos थीटा, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, 3g cos थीटा अपॉन ट्वाइस ऑफ एल, ये आ रहा है बेटा आपका अल्फा एज फंक्शन ऑफ थीटा। अल्फा की वैल्यू ये आ रही है और ये अल्फा क्लॉकवाइज है, ये तो हमें दिख रहा है। 3g cos थीटा अपॉन ट्वाइस ऑफ, ये हमने थर्ड इक्वेशन अल्फा की निकाली। और फायदा ये है, अगर हमें अल्फा मिल गया, अगर हमें ओमेगा मिल गया, तो हमारे आंसर सब तैयार हैं। बिफोर आई सॉल्व द रिजल्ट, मैंने आपको बोला था कि ओमेगा मैंने कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी से निकाला है और अल्फा मैंने टॉर्क इक्वेशन से निकाला। तो ये ए क्या फंडा था, अल्फा निकाला बाय टॉर्क इक्वेशन। अब दिमाग में आता है क्या अल्फा निकालने का कोई दूसरा तरीका है? बिल्कुल है बच्चे। अब मैं थर्ड इक्वेशन का बी मेथड निकालता हूं, अल्फा एज फंक्शन ऑफ थीटा निकालना बाय या विद द हेल्प ऑफ ओमेगा एज फंक्शन ऑफ थीटा। भाई ओमेगा आपने पहले निकाल लिया था, तो अल्फा निकालने के लिए एक बच्चा बोलता है सर टॉर्क इक्वेशन यूज करो, दूसरा बच्चा बोलता है सर एक फंडा पड़ा था एंगुलर एक्सेलरेशन क्या होता है भाई, डी ओमेगा बाय डी टी होता है। बट ओमेगा खुद क्या होता है, ओमेगा खुद क्या होता है, डी थीटा बाय डी टी होता है। तो व्हाट वी कैन डू, वी कैन सब्स्टिट्यूट डी टी एज डी थीटा बाय ओमेगा। सो इट इज डी ओमेगा अपॉन डी टी की जगह डी थीटा बाय ओमेगा डाल दो, यानी अल्फा का फॉर्मूला ओमेगा डी ओमेगा बाय डी थीटा आ जाएगा। जैसे वी डी वी बाय डी एक्स आता है ना एक्सेलरेशन, ओमेगा डी ओमेगा बाय डी थीटा। और आपको ओमेगा का फंक्शन तो पता है, तो व्हाट वी विल डू, पहले हम ओमेगा निकालेंगे और रूट 3g sin थीटा बाय एल, ओमेगा की जगह रूट 3g sin थीटा बाय एल, ये यूज करके ओमेगा डी ओमेगा बाय डी थीटा के फंडे से हम अल्फा निकाल देंगे। तो ओमेगा की वैल्यू डाल दी इनटू डी बाय डी थीटा ऑफ ओमेगा अगेन, एंड ओमेगा इज रूट ऑफ 3g sin थीटा डिवाइडेड बाय एल आ गया बच्चे। अब जरा बताओ क्या करें, रूट 3g sin थीटा अपॉन एल पहले से बाहर है, तो रूट ऑफ 3g sin थीटा बाय एल पहले से बाहर है, मल्टीप्लाई कर लेते हैं जी, डी बाय डी थीटा इसका करना है, क्या आएगा इसमें कांस्टेंट रूट 3g बाय एल तो निकल जाएगा, बचेगा डी बाय डी थीटा ऑफ, डी बाय डी थीटा ऑफ रूट साइन थीटा बचेगा, और इसके लिए हमें चेन रूल लगाना पड़ेगा, डी बाय डी थीटा ऑफ रूट साइन थीटा। तो हम पहले डी बाय डी साइन थीटा कर लेते हैं, डी बाय डी एक्स ऑफ रूट एक्स, और फिर डी साइन थीटा बाय डी थीटा कर देंगे तो एक कॉस थीटा का टर्म आ जाएगा। मैं क्या कर रहा हूं, डी बाय डी साइन थीटा ऑफ रूट साइन थीटा इंटू डी साइन थीटा बाय डी थीटा, एंड डी साइन थीटा बाय डी थीटा इज कॉस थीटा। नाउ डी बाय डी एक्स ऑफ रूट एक्स क्या होता है, हाफ ऑफ 1/2 √x आता है, तो 1/2 √sin थीटा आ जाएगा बेटा। डी बाय डी साइन थीटा ऑफ रूट साइन थीटा इज 1/2 √sin थीटा, और रूट के अंदर साइन थीटा और रूट साइन थीटा कट जाएगा। तो बेसिकली बेटा क्या आ रहा है, √3g/L √3g/L, तो एक 3g/L का टर्म आ गया, मल्टीप्लाइड बाय एक हाफ आ गया, मल्टीप्लाइड बाय एक कॉस थीटा आ गया। इसका मतलब बेटा आपका रिजल्ट 3g cos थीटा डिवाइडेड बाय ट्वाइस ऑफ एल आ गया अल्फा। और याद रखो इस कॉन्सेप्ट से, अगर अल्फा क्लॉकवाइज है, ओमेगा क्लॉकवाइज निकाला था आपने, तो कैलकुलस से ये अल्फा भी क्लॉक है, ये क्लॉक है, तो क्लॉकवाइज आया भाई। जब कैलकुलस लगा के आप डी ओमेगा बाय डी टी कर रहे हो, तो जो ओमेगा का डायरेक्शन है वही अल्फा का है। अगर आंसर निगेटिव आ गया तो अपोजिट आएगा, बट आंसर पॉजिटिव आ रहा है तो ओमेगा का डायरेक्शन या ओमेगा एज फंक्शन ऑफ थीटा का डायरेक्शन और अल्फा एज फंक्शन ऑफ थीटा का डायरेक्शन सेम है, क्योंकि आंसर पॉजिटिव है। भाई इस मेथड में एंटी क्लॉक क्लॉक निकालने का कोई तरीका ही नहीं है। आप डी बाई डी टी कर रहे हो ओमेगा का, अगर ओमेगा क्लॉक है तो अल्फा भी क्लॉक है, आंसर पॉजिटिव आएगा तो क्लॉक ही, और निगेटिव आ गया मतलब उल्टा है। तो 3g cos थीटा बाय 2l, और पीछे भी क्या निकाला था, 3g cos थीटा बाय 2l। तो बच्चे क्या हुआ, अब क्वेश्चन को अगर आप पूरे पर्सपेक्टिव में देखो तो हमने क्या क्या किया है। पहले हमने सेंटर ऑफ मास पे सारे फोर्स दिखाए, ठीक है, उन फोर्सेस को रिजॉल्व किया, सेंट्रीपिटल फोर्स की इक्वेशन लिखी,
नेट सेंट्रीपेटल फोर्सेस मास इनटू सेंट्रीपेटल एक्सेलरेशन नेट टेंजेंशियल की लिखी, दोनों में ओमेगा अल्फा दो बंदे फंस गए। अब ओमेगा अल्फा जब तक नहीं निकलेगा थीटा का फंक्शन तब तक आंसर नहीं आएगा। ये आर ए और आर पी दोनों थीटा के फंक्शन है, याद रखिएगा, जनरल थीटा पे निकाल रहे हैं। ओमेगा निकालने के लिए फिर मैंने क्या किया, कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी निकाली, लगाई ओमेगा निकाल दिया। जितना रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी बढ़ी उतनी ग्रेविटेशनल कम हो गई। और फिर अल्फा निकालने के लिए मेरे पास दो तरीके थे, एक बार मैंने टॉर्क इक्वेशन लगा दी जनरल थीटा पे जाके, टाओ नेट एक्सटर्नल इज इक्वल टू आई इंटू अल्फा, इससे निकाल दिया। और एक और तरीका बता दिया कि अगर आपने ओमेगा निकाल ही लिया है तो डी ओमेगा बाय डीटी कर दो, अल्फा आ जाएगा, आपको टॉर्क इक्वेशन लगाने की जरूरत नहीं है, उससे भी आंसर आ गया। अब सारी समरी को फाइनलाइज कर देते हैं। सो आई शुड से फाइनली फाइनली व्हाट अबाउट आर ए अलोंग द रॉड, तो आंसर आएगा जो फर्स्ट इक्वेशन लिखी थी आर अलोंग वाली, तो दैट विल गिव मी आर अलोंग इज इक्वल टू, ये एम जी साइन थीटा उधर ले जाओ, तो एम जी साइन थीटा प्लस एम ओमेगा स्क्वायर एल बाय टू लिखना चाहिए, एम जी साइन थीटा प्लस एम एल बाय टू मल्टीप्लाइड बाय ओमेगा स्क्वायर। अब बच्चे ओमेगा क्या आया था आपका, ओमेगा आया था रूट थ्री जी साइन थीटा बाय एल, तो ओमेगा स्क्वायर क्या हो जाएगा, थ्री जी साइन थीटा बाय एल, तो यहां डाल दो थ्री जी साइन थीटा डिवाइडेड बाय एल। बच्चे एल एल कट गया, क्या बचा, एम जी साइन थीटा का एक टर्म आ रहा है वन प्लस, अब दूसरा एम जी साइन थीटा का कोफिशियंट थ्री बाय टू आ रहा है बेटा, थ्री बाय टू आ रहा है। सो प्रैक्टिकली दिस कम्स आउट एज फाइव बाय टू, इट इज फाइव बाय टू एम जी साइन थीटा। तो पहली चीज तो समझ में आ गई कि अलोंग द एक्सिस जो हिंज रिएक्शन लगेगा रॉड पे वो पुल फोर्स है, क्योंकि पॉजिटिव आ रहा है तो ये पुल है, पुल है और अलोंग द रॉड है, और पुल किस तरफ है, टुवर्ड्स द हिंज। हिंज रिएक्शन का एक कंपोनेंट रॉड को हिंज की तरफ खींचेगा अलोंग द रॉड, कितने फोर्स से, फाइव बाय टू एम जी साइन थीटा से, थीटा क्या है, जितना रॉड ने घूमा है, ये समझ में आ गया। और बेटा दूसरा जो आर परपेंडिकुलर एज फंक्शन ऑफ थीटा है वो भी देख सकते हो आप, पीछे जाओ कौन सी इक्वेशन में आर परपेंडिकुलर आया था, यहां आया था आर परपेंडिकुलर क्या आएगा, माइनस का एम जी कॉस थीटा प्लस एम एल बाय टू एल्फा, माइनस का एम जी कॉस थीटा प्लस का एम एल बाय टू इंटू, यहां क्या डाला है, एल्फा एज अ फंक्शन ऑफ थीटा, और एल्फा कितना आया है, थ्री जी कॉस थीटा बाय टू एल, तो यहां डाल दो थ्री जी कॉस थीटा डिवाइडेड बाय ट्वाइस ऑफ एल। अब देख लो बेटा ये तो कट गया, एम जी कॉस थीटा को आप कॉमन ले सकते हो, तो ब्रैकेट में क्या आएगा, एम जी कॉस थीटा का टर्म हटाया तो माइनस वन आया, प्लस यहां से एम जी कॉस थीटा लिया तो फैक्टर ऑफ थ्री बाय फोर आ रहा है, थ्री बाय फोर आ रहा है। अब बच्चे क्या बन गया, दिस इज एम जी कॉस थीटा राइट थ्री माइनस फोर, यानी फैक्टर ऑफ माइनस वन बाय फोर आ रहा है। इसका मतलब जो परपेंडिकुलर वाला आपने कॉम्पोनेंट लिया है ना वो ऑपोजिट डायरेक्शन में आ रहा, आपने वैल्यू लिखी है आप चेक कर लो, आपने बोला कि भाई RP प्लस MG cos थीटा इज M into this, तो RP आ गया माइनस का MG cos थीटा प्लस माइनस का MG cos थीटा प्लस M L by 2 into अल्फा, और अल्फा की वैल्यू डिराइव हो गई थी 3G cos थीटा by 2L, तो फिर सॉल्व किया और आंसर नेगेटिव आ गया। इसका मतलब ये वाला फोर्स टुवर्ड्स हो गया, और ये जो मैंने रॉड दिखाई थी उसमें इधर दिखाया था RP, अब ये इधर नहीं आएगा ऊपर की तरफ आएगा, यानी रॉड का अगर मैं हॉरिजॉन्टल से एंगल थीटा ले रहा हूं तो रॉड के परपेंडिकुलर जो फोर्स लिया था हिंज ने जो लगाया था वो ऊपर की तरफ है। तो अब हिंज रिएक्शन इफेक्टिवली हमारा निकलने वाला है। बात समराइज कर देता हूं बच्चे मैं, कि अगर आपने रॉड को हॉरिजॉन्टल से छोड़ा और रॉड यहां पहुंची थीटा एंगल घूम के, और ये आपका हिंज है, तो एक फोर्स हिंज रिएक्शन के अलोंग लगेगा आर ए, और एक जो परपेंडिकुलर लग रहा था जो हमने नीचे लिया था वो एक्चुअली इधर लगेगा आर पी।
है ना, आरपी का फाइनल डायरेक्शन ये होगा, और मैग्नीट्यूड दोनों का बता सकते हैं बच्चे हम लोग, ये 90 हो गया, आर ए कितना निकाला अभी पीछे निकाला, 5/2 mg sin थीटा, सो दिस इज 5/2 mg sin थीटा, और बच्चे वो आरपी कितना आ रहा है, दैट इज mg cos थीटा बाय 4, ये वैल्यू mg cos थीटा बाय 4 है। तो अगर आईआईटी पूछती है नेट हिंज रिएक्शन बताओ, तो मैंने स्टार्टिंग में बोला था बच्चों नेट हिंज रिएक्शन होगा रूट ऑफ इन दोनों के स्क्वायर का सम, तो बेटा mg एक बाहर आ जाएगा, 5 sin थीटा बाय 2 का होल स्क्वायर बचेगा, और यहां पर cos थीटा बाय 4 का होल स्क्वायर बचेगा, यानी नेट हिंज रिएक्शन थीटा का फंक्शन अगर आपको चाहिए तो आपका आंसर ये। आप चाहो तो साइन स्क्वायर और कॉस स्क्वायर में गेम खेल सकते हो, उसको किसी एक में कन्वर्ट कर लो, दैट कैन बी डन। और दूसरा सवाल स्टूडेंट ये भी पूछ सकता है, सर ये नेट हिंज रिएक्शन किस तरफ लगेगा, तो बेटा नेट हिंज रिएक्शन का डायरेक्शन अगर मैं वेक्टर से देखूं इस तरफ दिखा सकता हूं, मतलब अलोंग द रॉड वाली जो डायरेक्शन है उससे इसका एंगल अल्फा ले सकता हूं, एंड कैन यू टेल मी अल्फा, अल्फा कैन बी रिटन एज टैन इनवर्स ऑफ, अगर मैं टैन अल्फा लूंगा तो आरपी अपॉन आरए आएगा, तो टैन इनवर्स ऑफ आरपी अपॉन आरए, और बेटा ये आरपी अपॉन आरए कितना होगा, जब मैं दोनों को डिवाइड करूंगा तो एमजी कट जाएगा, तो आरपी में बचेगा कॉस थीटा बाय 4, और आरए में बेटा कितना बचेगा, 5 sin थीटा बाय 2, 5 sin थीटा डिवाइडेड बाय 2, इसका मतलब रिजल्ट आ जाएगा टैन इनवर्स ऑफ कॉट थीटा बाय 10, टैन इनवर्स ऑफ कॉट थीटा बाय 10, सो दैट इज द नेट डायरेक्शन ऑफ द हिंज रिएक्शन विद द रेडियल डायरेक्शन, ये रेडियल लाइन है रॉड की, जो रेडियल लाइन है पुल वाली, उससे ऊपर की तरफ अल्फा, और अल्फा की वैल्यू ये। तो मैंने नेट हिंज रिएक्शन बता दिया थीटा का फंक्शन, और नेट हिंज रिएक्शन, ये नेट हिंज रिएक्शन का डायरेक्शन भी आपको समझा दिया एज अ फंक्शन ऑफ थीटा, टैन इनवर्स ऑफ कॉट थीटा बाय 10, और जो रेडियल लाइन है उससे ऊपर की तरफ जिधर रॉड चल रही है उससे अपोजिट डायरेक्शन, ये नेट हिंज रिएक्शन का डायरेक्शन भी आईआईटी पूछ सकता है, और मैग्नीट्यूड भी पूछ सकता है एज अ फंक्शन ऑफ थीटा, और थीटा कहां से कहां तक जाएगा, 0 से π, ऐसा तो सिमेट्री भी है, जो हिंज रिएक्शन यहां आएंगे 0 से π/2, वही हिंज रिएक्शन π/2 से π के बीच में आएंगे, मतलब अगर हॉरिजॉन्टल से आप 30 डिग्री नीचे हो तो जो हिंज रिएक्शन मिलेगा, और दूसरे हॉरिजॉन्टल से 30 नीचे हो तब जो मिलेगा वो सेम ही आएगा, सिमेट्रिक आएगा मैग्नीट्यूड, और डायरेक्शन वाइज सिमेट्री फाइंड आउट की जा सकती है। सो बच्चे दैट वॉज अ नाइस कॉन्सेप्ट दैट आई हैव टॉट यू टूडे अबाउट कैलकुलेशन ऑफ हिंज रिएक्शन ऑन अ रॉड विच इज इन प्योर रोटेशन इन अ वर्टिकल प्लेन। सो बिफोर आई फिनिश ऑफ द क्लास कुछ चीजें याद करवा दूं आपको, देर इज अ ग्रेट अनअकैडमी कॉम्बैट स्कॉलरशिप टेस्ट सीरीज गोइंग ऑन इन द सिस्टम, जिसको अनलॉक करने के लिए आपको मेरा कोड यूज करना पड़ेगा APSJEE, हर संडे को 11 बजे होती है, लॉट ऑफ स्कॉलरशिप्स आर अवेलेबल, एंड यू कैन जज योर ऑल इंडिया रैंक अमंगस्ट द टॉपर्स ऑफ द कंट्री, देर आर लॉट ऑफ सरप्राइज गिफ्ट फॉर एवरी स्टूडेंट हु इज पार्टिसिपेटिंग इन दिस अनअकैडमी कॉम्बैट स्कॉलरशिप टेस्ट, मेरा कोड यूज करके इसको अनलॉक कर लो, फिटबिट JBL स्पीकर अमेजोन वाउचर्स आईपैड सब मिलेंगे, एंड इफ यू score a good rank you will be given nice scholarships also which you can see on the page, plus iconic subscription ke liye mera code yaad rakhna APSJEE, and for 12 18 or 24 months you will be given a rebate of 14 30 and 34% respectively if you use my educator code APSJEE to unlock this, aur agar 12 18 or 24 ka plus iconic lete ho again you will be given a rebate of 54 62 or 67% respectively If you use my code APSJEE, पहले भी आपको बताया था क्लास में Iconic Plus में पर्सनल गाइडेंस स्टडी प्लानर लाइव टेस्ट वीकली टेस्ट स्ट्रक्चर्ड कोर्स अनलिमिटेड एक्सेस एक्सपर्ट गाइडलाइन स्टडी मटेरियल एंड टेस्ट एनालिसिस इज प्रेजेंट एंड ऑल दीज फीचर्स आर एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट फॉर अ स्टूडेंट टू क्रैक अ टॉप रैंक इन JEE एडवांस्ड सो डू सब्सक्राइब विद द प्लस सब्सक्रिप्शन विद द हेल्प ऑफ माई कोड एंड एंजॉय द बेनिफिट्स और आस्क अ डाउट आपको आता है यू हैव टू गो टू योर ऐप Take the snapshot of the question you want to ask, crop it, put it there after selecting the subject and your doubts will be answered instantaneously. Guys, keep on following me on the Unacademy platform on my profile ID which is @avdesh.iitk.
जून के महीने में अनअकैडमी में बहुत सारे प्लस कोर्सेज स्टार्ट हो गए हैं जे 2021 22 23 के लिए। एज पर योर नीड्स प्लस सब्सक्रिप्शन परचेज करके फटाफट इन कोर्सेज को अटेंड करना स्टार्ट कर दो। मेरा भी कोर्स एक 16 जून से स्टार्ट हो चुका है ड्रॉपर्स के लिए। इसके अलावा देर इज अ समर टेस्ट कार्निवल गोइंग ऑन द सिस्टम फॉर द टॉपर्स हु वांट टू क्रैक टॉप रैंक विद द हेल्प ऑफ फिजिक्स केमिस्ट्री एंड मैथ्स। तो आप देख रहे होंगे यहाँ पर मैथ्स विजर्ड्स केमो लीजेंड्स फ्रीजिंग फिजिक्स रैंक बूस्टर मैथ्स बूस्टर बियर द फियर सब चल रहा है। कैलेंडर में डेट मार्क करो और समर टेस्ट कार्निवल को एंजॉय करो। और जो बम्पर ऑफर है सब्सक्रिप्शन पे फॉर 12 24 एंड 3 मंथ्स विद एडिशनल ऑफर ऑफ 3 4 एंड 1 मंथ इसको भी रेलिश करो विद द हेल्प ऑफ माय कोड व्हाइल अनलॉकिंग द सब्सक्रिप्शन दैट इज एपीएस जेई। ये मेरे बैच के बारे में है विच हैज स्टार्टेड फ्रॉम 16th ऑफ जून एंड दैट इज फॉर ड्रॉपर्स हु विल बी गिवन गिविंग जेई इन 2022। सो अलॉन्ग विद द टॉप एडुकेटर्स आई एम ऑल्सो गोइंग टू टेक द बैच सो एंजॉय दैट। Finally, students, thank you very much for attending the session. Please like, subscribe, and share this video in which I have taught about pure rotation of a rod in a vertical plane और उस पर hinge reaction कैसे निकालते हैं और मैंने आपको alpha निकालने के दो तरीके बताए और omega alpha के बिना hinge reaction नहीं निकलेगा. So, Unacademy Atoms पे आते रहो, top level के content और funde enjoy करते रहो, like, subscribe और share करते रहो. Bye bye, take care, God bless.